हे गाइस व्हाट्सअप दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से पेटीएम साउंड बॉक्स को रिटर्न कर सकते हैं। दोस्तों, आपने पेटीएम साउंड बॉक्स को ऑलरेडी ऑर्डर कर दिए हैं और ऑर्डर करने के बाद आप चाहते हैं कि उसको कैंसिल करना, रिटर्न करना, तो आप किस तरीके से उसको रिटर्न कर सकते हैं, किस तरीके से आप कैंसिल कर सकते हैं, इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को देखते रहिए तक। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करना, कॉमेंट करना और चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। दोस्तों, इसका पहले वीडियो बनाया था आप किस तरीके से पेटीएम साउंड बॉक्स को ऑर्डर कर सकते हैं, उसके साथ साथ पेटीएम साउंड बॉक्स आप किस तरीके से ऑर्डर फ्री में कर सकते हैं। ठीक है, आप ऑर्डर करेंगे तो आपको फ्री में मिल जाएगा। तो उस वीडियो को अभी तक आपने नहीं देखा तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उस वीडियो को देखिए और पेटीएम साउंड बॉक्स को आप फ्री में ऑर्डर कर सकते हैं किस तरीके से उस वीडियो पर मैंने बताया था। ठीक है, तो आप पेटीएम साउंड बॉक्स को फ्री में ऑर्डर कर सकते हैं। पेटीएम साउंड बॉक्स क्या है? पेटीएम साउंड बॉक्स है आपकी कोई भी शॉप है, आपकी दुकान है, तो ही आपका ये पेटीएम साउंड बॉक्स काम आएगा। ये एक पेटीएम साउंड बॉक्स एक क्यूआर कोड रहेगा, उस क्यूआर कोड पर आपके बैंक लिंक रहेगा। कोई भी ऑनलाइन पेमेंट करना चाहेगा तो उस क्यूआर कोड पर स्कैन करके कोई भी पे कर सकता है। जो पे करेगा उसकी पेमेंट्स जो आएगा आपके सीधे बैंक पर चला जाएगा। ठीक है, तो यही है पेटीएम साउंड बॉक्स की खासियत। और पेटीएम साउंड बॉक्स आपके साउंड के माध्यम से आपको बता देगा कि किस अकाउंट से कितना पेमेंट आया है। तो आप चाहते हैं लेना फ्री में साउंड बॉक्स को तो ले सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, किस तरीके से आप ले सकते हैं उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में जाइए और आप बाई कर सकते हैं इस तरीके से। ठीक है, तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से उसको रिटर्न कर सकते हैं। ऑर्डर कर दिए पहले से ही और ऑर्डर करने के बाद आपको 2 दिन 3 दिन 4 दिन 5 दिन लगता है आने में। ठीक है, आपकी डिलीवरी होने में। तो इस डिलीवरी होने के पहले ही आपको पता चले कि इसको मुझे नहीं चाहिए, इसका मंथली चार्ज देना होता है। दोस्तों, इसका आपको एक्टिव करने के लिए आपको एक सिम कार्ड दिया जाएगा। उस सिम को रिचार्ज करने के लिए आपको 125 करके हर महीने देना होगा। ठीक है, नहीं तो आपकी जो पेटीएम साउंड बॉक्स के ये आपके साउंड के माध्यम से नहीं बताएगा। आपको ये रिचार्ज करना ही होगा, नहीं तो ये नहीं चलेगा। ठीक है, तो यही एक चार्ज इसको 125 करके आपको देना होगा। मंथली रेंटल पेमेंट है, ये आपको देना होगा। ठीक है, तो यही एक चार्ज है और उसके बाद कोई भी चार्ज नहीं तो आपको इस साउंड के माध्यम से कोई भी बताएगा नहीं कि कौन से अकाउंट से कितना पेमेंट आया है। ठीक है, तो आप लेना चाहते हैं पेटीएम साउंड बॉक्स को तो ही लीजिए, नहीं तो बस इसका कोई भी खासियत नहीं। जस्ट आप एक क्यूआर कोड बस इसी कागज पर कोई एक क्यूआर कोड लीजिए, उसके पास आपके दीवार पर सटाइए, बस हो जाएगा काम। ठीक है, तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको कोई भी आप ले लिए हैं डाउनलोड ऑर्डर कर दिए हैं पहले से ही और आपके पास वो आप चाहते हैं कि आपको उसको रिटर्न करना, कैंसिल करना, तो आप किस तरीके से कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, इसको कैंसिल करने के लिए एक ही उपाय है, रिटर्न करने के लिए एक ही उपाय है। क्योंकि आपको मालूम ही होगा जब आप रिटर्न करने आप ऑर्डर करने के लिए इसको जाएंगे तब उसको उसमें देखिएगा कि कैंसिल, नो कैंसिल कैंसिल नहीं कर सकते हैं, उसके साथ साथ इसको रिटर्न भी नहीं कर सकते। देखिए, ठीक है, तो रिटर्न तो नहीं कर सकते, कैंसिल तो नहीं कर सकते, तो आप क्या करें? इसको ऑर्डर करने के बाद आपको किस तरीके से आपको रिटर्न करना है। देखिए दोस्तों, इसको रिटर्न करने के लिए एक ही उपाय है, जो है आपकी जब आपकी डिलीवरी आपकी जो हाथ पर आ जाएगी, आपको जब डिलीवरी बॉय कॉल करेगी तभी आपको उसको कह देना है कि इस प्रोडक्ट को मुझे नहीं चाहिए। आपको डिलीवरी जो बॉय आएगी उसके हाथ से ये प्रोडक्ट नहीं लेना चाहिए। ठीक है, उसको बता देना चाहिए कि ये प्रोडक्ट मुझे नहीं चाहिए, बस इसको रिटर्न कर दीजिए, कैंसिल कर दीजिए। तो वो कर सकता है, डिलीवरी बॉय कर सकता है, पर आप नहीं कर सकते। ठीक है, तो यही एक उपाय है कि आपके पास जब भी ये पेटीएम साउंड बॉक्स आएगी तभी आपको क्या करना है, इसको आपको नहीं लेना है। उसको बता देना है कि सर मुझे ये नहीं चाहिए, भाई मुझे ये नहीं चाहिए, आप इसको कैंसिल कर दीजिए, इसको रिटर्न कर दीजिए। तो क्या होगा, सीधे कंपनी पास वो जब भी कैंसिल कर देगी, नोटिफिकेशन रिटर्न कर देगी, तो कंपनी के पास नोटिफिकेशन चला जाएगा कि डिलीवरी बॉय से ये रिटर्न हुआ है, कैंसिल हुआ है। ठीक है, पर आप डिलीवरी बॉय कहेंगे कि मुझे चाहिए, बस लेना है, तो आप ले सकते हैं। पर लेने के बाद आप कहेंगे कि सॉरी यार मुझे नहीं लेना चाहिए, आप उसको बात रिटर्न नहीं कर सकते। क्योंकि जब आप ले लेंगे डिलीवरी बॉय के हाथ से उसके बाद वो मोबाइल पर कुछ टाइप करता है, क्या टाइप करता है मुझे मालूम नहीं, बस वो टाइप करता है। टाइप करने के बाद सीधे टाइप करता है कि हाँ मैंने ऑर्डर सक्सेसफुली, जिसको ऑर्डर देना था मैंने उसको सक्सेसफुली ऑर्डर दे दिया है। तो कंपनी के पास सीधे नोटिफिकेशन चला जाता है कि हाँ फाइनली इसका ऑर्डर जो है उसके पास फाइनली पहुँच गया है। ठीक है, सही सलामत। ठीक है, तो इसीलिए आपको उसको लेने से पहले आपको उसको डिलीवरी बॉय से प्रोडक्ट को लेने से बॉय से डिलीवरी बॉय आपकी जब आएगी
उसके मतलब प्रोडक्ट आपको देने के लिए आएगी, तो उसके लेने के पहले आपको सोच लेना चाहिए कि उस प्रोडक्ट को मुझे लेना चाहिए या नहीं, ठीक है। तो तभी उस मतलब एक ही उपाय है कि डिलीवरी बॉय आपको आएगी देने, आप नहीं लेना है। डिलीवरी बॉय से आपको उस प्रोडक्ट को नहीं लेना है, जस्ट आपको सीधा कह देना कि सर उस प्रोडक्ट को आप कैंसिल कीजिए, उस प्रोडक्ट को आपको रिटर्न कर दीजिए। बस आपकी जो पेमेंट है, आपकी जो पेमेंट किया था 299 उस रुपीस आपको वापस मिल जाएगा आपकी पेटीएम वॉलेट में। मतलब जिस ऑनलाइन पेमेंट से आप पेमेंट किया था, उसी पेमेंट से आप पेटीएम से पेमेंट किया था, पेटीएम पर आ गई, और ईपे से पेमेंट किया था, ईपे से पेमेंट किया था उस ईपे पर आ जाएगी, ठीक है। इसी तरीके से आपके पैसे भी वापस आ जाएगी, पैसे का कोई दिक्कत नहीं होगी, पैसा भी वापस आएगी। तो एक ही उपाय है कि डिलीवरी बॉय आपको प्रोडक्ट देने के लिए आएगी, आप प्रोडक्ट को नहीं लेंगे, ठीक है, और कैंसिल डिलीवरी बॉय कैंसिल कर देगी, रिटर्न कर देगी, तो ऑटोमेटिक वो रिटर्न हो चला जाएगी। पर आप रिटर्न करना चाहेंगे, कैंसिल करना चाहेंगे, तो आप कैंसिल भी नहीं कर सकते, रिटर्न भी नहीं कर सकते, ठीक है। तो यही उपाय है कि आप डिलीवरी बॉय देना आएंगे तो आप नहीं लेंगे, बस यही है। तो दोस्तों इस तरीके से आप पेटीएम साउंडबॉक्स को रिटर्न कर सकते हैं। दोस्तों यही थी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, कमेंट करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो पर मिलते हैं।